कबूतर जब अपने पंखों को फड़फड़ा के उड़ता है तो कुछ ऐसी आवाजें आती हैं। इसके बाद पैराग्रीन फैल्कन और अब अंत में बार्न आउल। कानों से तो आपको कुछ सुनाई नहीं दिया होगा, लेकिन देखते हैं सुपर सेंसिटिव माइक्रोफोन में क्या कैप्चर हुआ। और ये स्पाइक्स इनके पंखों द्वारा फड़फड़ाने से निकलने वाली आवाज को दर्शाता है। अब आप ध्यान से देखिए, पिजन और फाल्कन के जैसे पंख तो बार्न आउल भी फड़फड़ा रहा है, लेकिन इसके पंखों की आवाज सुपर सेंसिटिव माइक्रोफोन में भी कैप्चर क्यों नहीं हुई? दरअसल इसके पीछे दो कारण हैं। पहला तो इनके पंखों का छोर फाल्कन जैसे शार्प नहीं बल्कि सॉफ्ट होते हैं, और दूसरा बॉडी के मुकाबले इनके पंख काफी ज्यादा बड़े होते हैं, जिससे ये कम ताकत लगाकर साइलेंटली लिफ्ट जनरेट करके उड़ पाते हैं।